सब्सक्राइब करें मेडिकल पर्पस सब्जेक्ट को सबसे पहले मेडिसिन से जुड़ी जानकारी के लिए। हेलो दोस्तों, वेलकम टू द मेडिकल पर्पस सब्जेक्ट में। दोस्तों आज हम बात करेंगे एस्थलीन सिरप के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें, ताकि मेडिसिन से जुड़ी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं इसको डिटेल में। जानेंगे इसके यूजेस और साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें इक्विवेलेंट सल्बुटामोल 2 mg रहता है। अब बात करते हैं इसके यूजेस की। यूजेस की बात करें तो ये मुख्य तौर पर अस्थमा, जिसे दमा कहते हैं, उसके उपयोग में लाई जाती है। इसको डिटेल में जाने तो सल्बुटामोल एक ब्रोंकियो डायलेटर है, जो हमारी बॉडी के फेफड़ों मेरे ब्रोंक्यूल्स होते हैं उसको डायलेट करता है। इसका यूजेस अस्थमा और COPD डिजीज़ में, जिसे हम क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ बोलते हैं, इस कंडीशन में पेशेंट को कफ होती है, कफ के साथ खरखराहट होती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है और तेज़ खांसी होने की वजह से पेशेंट को बेचैनी होने लगती है। तो उस समय इसका उपयोग करने पर काफ़ी राहत मिलेगी। अस्थमा अटैक के अलावा यदि किसी को कोई एक्सरसाइज करने से, सिगरेट से, डस्ट से या किसी भी प्रकार की चेस्ट में एलर्जी होती है, जिसका रीज़न खांसी है या पल्मोनरी डिजीज़ है, तो उस समय इस सिरप का यूज़ करने पर काफ़ी राहत मिलती है। अब बात करते हैं सल्बुटामोल काम कैसे करती है। एस्थलीन सिरप हमारी लंग्स की नली को डायलेट करता है, जिससे सांस लेना और छोड़ना आसान हो जाता है। अब बात करते हैं इसके डोज की। डोज की बात करें तो ये पेशेंट की एज, वेट और कंडीशन को देखकर दी जाती है। कॉमनली डोज की बात करें तो ये एडल्ट डोज में 5 से 10 ml पर डे डोज के हिसाब से दी जाती है। जब पेशेंट की सीवियरिटी को देखकर डॉक्टर द्वारा डोज को बढ़ा या घटा सकते हैं। बिना डॉक्टर के इस दवा का यूज़ ना करें, क्योंकि ये एक H2 की ड्रग है जो बिना डॉक्टर कंसल्टेंसी के नहीं लेनी चाहिए। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। साइड इफ़ेक्ट में जैसे नौशिया, वॉमिटिंग, हेडेक होना, मसल ट्रेमर होना। मसल ट्रेमर वो कंडीशन है जिसे डोज को सही से ना लिया हो या ओवरडोज की वजह से हो सकता है। इसमें हाथ पैर, सर का कांपना हो सकता है, हार्ट रेट बढ़ सकती है, नर्वसनेस हो सकती है, गले में खराश हो सकती है। तो ये सारे इसके कॉमनली साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं। अब बात करते हैं सेफ्टी एडवाइस की। सेफ्टी एडवाइस की बात करें तो जिनको एस्थलीन या सल्बुटामोल ग्रुप की मेडिसिन से एलर्जी है तो वो इस सिरप का यूज़ ना करें। जिनको लीवर, किडनी या सीज़ेरियन आते हैं या BP की प्रॉब्लम है, उनको इस सिरप का यूज़ अपने से नहीं करना चाहिए। और साथ में कोई प्रेग्नेंट लेडी है या ब्रेस्ट फीडिंग मदर है, उनको भी इस सिरप का यूज़ विदाउट डॉक्टर प्रिस्क्राइब के नहीं करना चाहिए। धूम्रपान ना करें, कोई भी डस्ट या पोल्यूशन से बचें, मास्क लगाएं अगर आप कोई भी ऐसी जगह पर जाते हैं। तो दोस्तों ये थी वीडियो एस्थलीन की पूरी जानकारी। आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।